अयो आज का डिश बहुत फेमस, इसको साउथ ने बनाया और पूरा इंडिया खाया। नींबू चावल, चित्रान्ना, अयो लेमन राइस। सच्ची बता रहा है ये बहुत सिंपल और बहुत टेस्टी। मैंने तिल का तेल लिया 1 चम्मच, आधा चम्मच राई, 50 ग्राम सेंगदाना, आधा चम्मच चना दाल और उड़द का दाल ऑप्शनल, आधा चम्मच और साउथ का फेवरेट कड़ी पत्ता। अब इसमें मैं सूखी मिर्च तो डालेगा पर हरी मिर्च भी डालेगा। अच्छे से सौते करने का। अब मेन इंग्रेडिएंट 1 चम्मच हल्दी, इसको डाल के अच्छे से मिलाने का। हो गया। अब सबके घर का बासी चावल लेके आने का और इसमें डालने का। अयो नींबू को भूलने का नहीं तो हल्दी चावल मिलेगा तुमको। नींबू का चम्मच 2 पानी, अयो 2 चम्मच नींबू का पानी। अब ये सबको अच्छे से मिलाने का। मेरे को मालूम कल धनिया बच गया था ना, अयो धनिया को लाओ और फेंक के मारो। अच्छे से मिलाओ और लास्ट में स्वाद अनुसार नमक। हो गया जी मस्त, हमारा नींबू चावल रेडी। तुम लोग सब्सक्राइब करके जाओ। हाँ।